રામ રામ સીતારામ આપણા મેર ડાયરાને, બાકીના ગુજરાતી ડાયરાને જય શ્રી કૃષ્ણ, અને બાકી કે ઓર સારે હિન્દુસ્તાનીઓ કો જય હિન્દ જય ભારત. આજ કી વિડીયો મેં હમ બાત કરેંગે ટ્રકિંગ કી. યે વિડીયો મેં લેકે આયા હું આપ લોગો કે લિયે, જિસમે મેં દિખાઉંગા કે મેરા ટ્રકિંગ કા પૂરા 13 અવર્સ કેસા હોતા હે. સુબહ સે લેકે શામ તક મેરી જબ જોબ ખતમ હોતી હે, વો જોબ મેં મેં ક્યા ક્યા કરતા હું વો મેં આપકો ઇસ વિડીયો મેં દિખાઉંગા. વિડીયો સ્કિપ મત કરના, પ્લીઝ પૂરી વિડીયો દેખના. આપ દેખ સકતે હો 6:30 બજે હે, યે સુબહ કા ટાઈમ હે, લેકિન પૂરા અંધેરા હોતા હે. મેં રહેતા હું કેનેડા મેં. અગર આપ લોગો કો પતા નહીં હે તો મેં આપ લોગો કો બતા દેતા હું, મેં પોરબંદર ગુજરાત સે હું, ગુજરાતી હું ઓર ટ્રકિંગ કી જોબ કરતા હું કેનેડા મેં. તો યે અબ ગાડી સ્ટાર્ટ કરકે હમ થોડી બહુત વાર્મ કરકે હમારે સારે બેગ્સ ઓર જરૂરી જો ભી ચીઝે હૈ વો ગાડી મેં રખ દેંગે, ઓર ઘર સે ફિર ટ્રક કા જો યાર્ડ હોતા હે વહાં પહોંચને મેં એટલીસ્ટ 35-40 મિનિટ લગતે હૈ. તો રોજાના યહી ચક્કર હોતા હે, બરફ હો, બારિશ હો, ઠંડ હો, કુછ ભી હો, ઇતના ડ્રાઇવિંગ કરકે મુજે ટ્રક કે યાર્ડ તક જાના પડતા હૈ. તો દોસ્તો અભી તો સમર કા ટાઈમ હૈ, ઇસલિયે સબ કુછ ઠીક હોતા હે. વિન્ટર મેં બહુત બરફ હોતી હૈ, ગાડી પે, ગાડી કે નીચે, રાસ્તે પે, સબ જગા પે, તો બહુત મુશ્કિલ હો જાતા હૈ યે સબ. અભી આપ દેખો કે યે 19 અગસ્ત કી વિડીયો હૈ. અભી હમ 30-35 મિનિટ કા ડ્રાઇવિંગ કરકે ટ્રક જહાં પાર્ક કિયા હોતા હૈ વો યાર્ડ મેં પહોંચેંગે. સુબહ કા ટાઈમ હોતા હૈ ઇસલિયે ટ્રાફિક બિલકુલ નહીં હોતી હૈ, ક્યોંકિ ઇતની જલ્દી વહી લોગ રોડ પે નિકલતે હૈ જિસકી કોઈ જોબ હોતી હૈ યા તો કોઈ કામ સે જાતે હો, બાકી ઓર કોઈ ટ્રાફિક હોતી નહીં હૈ. તો દોસ્તો મેને બહુત સારી ડ્રાઇવિંગ કે રિલેટેડ વિડીયોઝ, ટ્રક ડ્રાઇવિંગ કી વિડીયોઝ મેરી ચેનલ મેં ઓલરેડી પોસ્ટ કી હુઈ હૈ. અગર આપકો દેખની હો તો વિડીયો કે ડિસ્ક્રિપ્શન મેં નીચે તો વો સારી લિંક મિલ હી જાયેગી, લેકિન યે વિડીયો કે સ્ક્રીન મેં ઉપર આઈ બટન લિંક મેં ભી વો બાર બાર લિંક આપકો આયેગી યે વિડીયો દેખતે દેખતે. તો યે વિડીયો પહેલે પૂરી દેખ લો, ઉસકે બાદ વો આઈ બટન મેં જો ભી લિંક આપકો મિલેગી વો વહાં સે આપ દેખ સકતે હો, ઓર ડિસ્ક્રિપ્શન મેં તો હોગી હી. યે દેખ સકતે હો મેને વિડીયો થોડી સ્કિપ કર દીએ, પહેલે બહુ અંધેરા થા, થોડી બહુ સુબહ કા ઉજાલા અબ નિકલ ચુકા હૈ. યે રાઇટ સાઇડ મેં દેખ સકતે હો અબ જૈન મંદિર હૈ, યહાં કેનેડા મેં ભી હોતા હૈ યે, ક્યોંકિ હમારે હિન્દી કોમ્યુનિટી યહાં હોતી હૈ. તો જો જેઠાલાલ હૈ, જેઠાલાલ તારક મહેતા કા ઉલ્ટા ચશ્મા, વો જૈન હૈ, તો એસી હૈ યે જૈન કોમ્યુનિટી કા ટેમ્પલ હૈ. ઓર અબ થોડી હી દેર મેં હમ હમારા યાર્ડ મેં પહોંચ જાયેંગે. જો યે રાઇટ ટર્ન લુંગા મેં, ગાડી જા રહી હૈ ઉસકે પીછે હી હમ જાયેંગે, ક્યોંકિ વો ભી મેરે સાથ હી જોબ કરતા હૈ, વહી ડ્રાઈવર હૈ. તો દોસ્તો યહાં સે એક સ્કેનર હોગા, વહાં મેં મેરા લાઇસન્સ રખુંગા, તો ઓફિસ વાલા જો સ્ટાફ હોતા હૈ હમારી કંપની કા, ઉસકો પતા ચલ જાતા હૈ કે યે લાઇસન્સ જિસકા હૈ વો બંદા યહાં પહોંચ ચુકા હૈ. તો તબ સે મેરી તનખા, આજ કે દિન કી તનખા શરૂ હો જાતી હૈ. જૈસે યે બંદે ને સ્કેન કિયા વૈસે હી મેં નીચે વાલા જો સ્કેનર હૈ યહાં પે મેરા લાઇસન્સ રખુંગા, તો વો બંદે કો કેમેરે સે દિખતા હૈ કે યે લાઇસન્સ વાલા બંદા આ ચુકા હૈ. દેખો યે ગેટ બંધ કર દિયા ઉસને, અબ મેં લાઇસન્સ રખુંગા, યે મેને રખ દિયા. તો યે ગેટ ફિર સે ઓપન હો ગયા, અબ હમ અંદર ચલે જાયેંગે. હમારા ટ્રક પડા હોગા 1095 નંબર કા યુનિટ હૈ, સબ ડ્રાઈવર કા અલગ અલગ નંબર હોતા હૈ, રોજાના વહી ડ્રાઈવર વહી ટ્રક ચલાતે હૈ. યે કોવિડ કા ચક્કર થા તબ સે યે સબ બહુત હી ફાયદેમંદ કામ હો ગયા હૈ હમારે લિયે,
क्योंकि किसी को कोविड हो ना हो वो तुम्हारा ट्रक चलाएगा, फिर सुबह तुम्हें दूसरे दिन कोविड की वजह से वो सैनिटाइज करना पड़ेगा, तो ये सब इसमें नहीं करना पड़ता। ये हमारा दोस्त था, उसका नाम रंजीत है। ये देखो 1094, उसके बाद 1095, ये ट्रक हमारा है, हम चलाते हैं रोज ये। तो गाड़ी पहले हम साइड में पार्क कर देंगे, दूसरे ड्राइवर को भी ट्रक निकालने में दिक्कत ना हो इस तरह पार्क करेंगे, फिर ट्रक का पूरा पीटीआई करेंगे हम। तो पीटीआई का मतलब होता है प्री ट्रिप इंस्पेक्शन, मतलब कि ट्रक स्टार्ट करने से पहले पूरा का पूरा ट्रक हम चेक करते हैं, जैसे कि टायर में हवा हो गई ठीक से चेक करनी होती है, सारी लाइटें चल रही है कि नहीं वो ठीक करनी होती है, एयर कंप्रेसर में ठीक से हवा है कि नहीं वो सब ठीक, पूरा का पूरा सब कुछ हमें एज ए ड्राइवर सब कुछ चेक करना होता है, उसके बाद ही हम रोड पे ये ट्रक लेके जा सकते हैं। अगर किसी पुलिस वाले ने पीछे से हमें देख लिया कि कोई लाइट नहीं चल रही है, हवा ठीक से नहीं है टायर में, या कुछ और डिफेक्ट कोई प्रॉब्लम ट्रक में उसको दिखती है, तो बड़ी से बड़ी टिकट ड्राइवर को दे सकता है। और ये टिकट इतनी महंगी होती है कि इंडिया में आपके एक मंथ की पगार भी चली जाती है, इतनी बड़ी टिकट होती है ये। इसलिए ये हमारी जिम्मेवारी है कि पूरा का पूरा ट्रक हमें पहले चेक करना है, उसके बाद ही रोड पे जाना है ये ट्रक लेके। ये देख सकते हो प्राइमरी एयर प्रेशर लो, तो ये सब कुछ ठीक ना हो जाए तब तक मैं रोड पे नहीं जाऊंगा। ये आप देख सकते हो सारे ग्लोव्स पहन के, हैमर लेके हम सारे टायर्स की हवा चेक करेंगे। ये एटलीस्ट 10-15 मिनट का टाइम लगता है इसमें। और भी बहुत सारी चीज़ें हमें चेक करनी होती है, जैसे कि आगे का हुड हो गया, अगर आप बोनेट बोलते हो उसको, तो वो ट्रक का बोनेट खोल के हमें इंजन ऑयल चेक करना पड़ता है, शीशे आगे के साफ करने का जो पानी होता है, इंडिया में तो हम पानी यूज़ करते हैं लेकिन यहाँ माइनस टेम्परेचर होता है इसलिए पानी जम जाता है, तो पानी के बदले हम दूसरा लिक्विड यूज़ करते हैं, वो चेक करना होता है, इंजन का ऑयल, स्टेयरिंग व्हील का भी ऑयल होता है, स्टेयरिंग का ऑयल मतलब वो भी सारा का सारा लिक्विड और जो भी होता है फ्लूइड वो हमें चेक करना होता है। तो ये अभी मैं वीडियो में नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वो दो हाथ से अगर वो सब चेकिंग करूंगा तो फ़ोन कौन पकड़ेगा मेरा, ठीक है। तो ये सारे टायर्स में हवा चेक कर लेते हैं, ये ढक्कन भी हमें चेक करना होता है कि अगर कहीं ढीला हो, ये हवा ठीक से चेक करनी होती है, ये तीन टंकियां होती है प्राइमरी सेकेंडरी वो सब होता है, वो आपको नहीं पता होगा इसलिए मैं डिटेल में नहीं बता सकता।
यार्ड से लेके हम चेसिस लेके निकल गए हैं, रोड पे खड़े हैं। और अभी मैं आपको एक चीज दिखाऊंगा, ये जो रेड कलर का जो दिख रहा है आपको जमीन पे रोड की साइड में, उसको बोलते हैं वाटर हाइड्रेंट। कभी भी ये सी आग लगती है कोई व्हीकल में या कहीं पे, तो ये फायर ब्रिगेड वाले जो भी आते हैं वो वहाँ अपना पाइप लगा के, ये देख सकते हो आप, वो वहाँ अपना पाइप कनेक्ट करके ये आग बुझाने का काम करते हैं। अगर उसके फायर ट्रक में पानी कम हो जाए तो वो यहाँ से पानी लेते हैं, वो इसीलिए रखा होता है। तो यहाँ ये रूल्स है कि कहीं पे भी रोड पे खड़े रहो तो वही फायर हाइड्रेंट से इनफ डिस्टेंस, थोड़ा सा गैप रख के अपना व्हीकल्स खड़ा करना है। और ये देख सकते हो 20 फुट की चेसिस है और 40 फीट की चेसिस है मेरे पास। उसमें बाहर के जो लोग होते हैं ये वाले और एकदम आगे के, तो उसमें 40 फुट का 40 फीट का कंटेनर रहता है, और अंदर के जो लोग है उसमें 20 फुट का कंटेनर रहता है। तो ये जो चेसिस मैंने उठाई है उसका भी मैंने यार्ड से निकलने से पहले इंस्पेक्शन, मतलब कि सारा सब कुछ चेक किया था, उसके टायर की हवा और लाइटें सब कुछ जैसे ट्रक में चेक करते हैं वैसे ही चेसिस में चेक करनी होती है, मैंने कर ली थी। ये तो मैं ऐसे ही खड़ा हूँ क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि ड्राइविंग करते करते आपको कुछ नज़र में आ जाए कि भाई ये टायर की हवा ठीक नहीं है, तो आप रोक के वो सब रोड पे भी साइड में खड़े होकर चेक कर सकते हो। तो ये चेसिस लेके हम आ गए हैं दूसरे यार्ड में। ये सारे कंटेनर जो है वो हम चेसिस लेके, जो भी बंदे आते हैं वो क्रेन वाला उठा के कंटेनर चेसिस के ऊपर रख देता है। तो ये हमारा कंटेनर हमने ले लिया है। अब उसके चारों तरफ घूम के हम लॉक चेक करेंगे चेसिस के। ये लॉक है बंद है, इसलिए ये कंटेनर जमीन के ऊपर नहीं गिरेगा क्योंकि ये लॉक बंद किए हुए हैं मैंने। ये देख सकते हो आप, प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं नया यूट्यूबर हूँ, आप लोगों की हेल्प चाहिए, आप लोगों का प्यार चाहिए, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना, मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा। तो ये कंटेनर हम लेके आ गए हैं फिर से, सुबह जो यार्ड में खड़े थे वहीं यार्ड में लेके आए गए हैं। यहाँ ये कंटेनर में ड्रॉप कर दूंगा, उसके बाद नया एक्टिविटी जो आ गई है ये कंटेनर लेने जाना था। तो दोस्तों ये सारी एक्टिविटी अलग अलग यार्ड में अलग अलग जगह पे होती है, जहां हमें ट्रक ड्राइविंग करके जाना होता है वो कंटेनर लेने के लिए या तो चेक करने के लिए। अगर वो ड्राइविंग में पूरा का पूरा आपको दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। ये कंटेनर है 53 फीट का, मतलब कि 53 फीट का लोडेड कंटेनर है। ये लेके हम जाएंगे जहाँ पे पहला कंटेनर पार्क किया था वहाँ पे। और दोस्तों मैं आपको फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो के ऊपर स्क्रीन पे राइट साइड पे जो भी आई बटन में लिंक मिल रही है वो प्लीज़ आप चेक कर लेना ये वीडियो देखने के बाद, वो सारी ड्राइविंग के रिलेटेड है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी वो लिंक सारी आपको मिल जाएगी। ये ट्रक का यार्ड है, वहाँ हमने ये साइड में पार्क कर दिया, आप देख सकते हो मैंने खाना भी रख दिया है। ये पोर्टेबल खाना गर्म करने का आता है माइक्रोवेव, जिसमें आप थोड़ा बहुत सब्जी रोटी वो सब रख के लाइटर पिन लगा के ही आप गर्म कर सकते हो खाना। मतलब ये थोड़ा बहुत 15-20 मिनट लेता है गर्म करने के लिए, इतनी जल्दी तो नहीं हो जाता जैसे हम घर पे करते हैं। तो ये मैं यहाँ से निकलूंगा, ये लगा दूंगा जहाँ ये कंटेनर मुझे पार्क करना है, लेके जाना है, वहाँ पहुँचूंगा तब तक ये अपने आप गर्म हो जाएगा। तो मैं वहाँ पहुँच के ऐसे ही ट्रक साइड में रख के खाना खा लूँगा।
देख सकते हो 2 बज गए हैं, 2:15 बज गए हैं। मुझे जहाँ पहुँचना था मैं वहाँ पहुँच चुका हूँ, खाना भी गर्म हो चुका है। मैंने 4-way flasher लगा के ट्रक साइड में पार्क करके खाना शुरू कर दिया है। अभी तो ये पूरा देसी खाना मैं साथ में रखता हूँ। छाछ है, जिसको लस्सी भी बोल सकते हो, ये सब्जी है और रोटी थी। तो खाना खा के कंटेनर जहाँ पे मुझे पार्क करना था वहाँ पार्क करके ये 4 बज गए हैं। हम वही हमारे यार्ड में पहुँच चुके हैं जहाँ पे सुबह मैंने आपको लाइसेंस रख के स्कैन करवाया था। तो दोस्तों ऐसे ही मुझे पूरे दिन का ड्राइविंग आवर्स जो भी होता है उसके पैसे मुझे मिल जाते हैं कंपनी से। उसके बीच में अगर मुझे कहीं पे भी बैठना पड़े तो वो पैसे मुझे मुफ्त में मिलते हैं बिना कुछ काम किए। वो वीडियो भी मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। ये रही हमारी कार, वहाँ हम ट्रक पार्क करके कार ये निकालेंगे और वही रास्ते से घर जाएंगे जिस रास्ते पे सुबह आए थे यहाँ पे। ये सुबह मैंने दिखाया था जैन टेम्पल है। ये शाम का टाइम है अभी और रास्ते की दोनों तरफ आपको खेत नजर आएंगे क्योंकि हमारा यार्ड जो है सिटी से थोड़ा दूर है। और वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। ट्रक की वीडियोस आपको अच्छी लगती हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ये आप देख मैं ऐसे ही वीडियो जरूर लाता रहूँगा। थैंक यू सो मच, टेक केयर, बाय बाय। तो मैं ऐसे ही रख दूंगा ये 15-20 या